रैल्फ यहाँ सिर्फ केक खाने आया है। मैं इस गेम का बड़ा कैरेक्टर हूँ, ये सभी जानते हैं। वैसे तुम यहाँ क्या कर रहे हो जीन? ओ देखो, केक आ गया। अरे वाह, क्या बात है, तुमने इस बार सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए मैरी। देखो तो, हम सब छत पे एक साथ खड़े हैं। हर एक अपार्टमेंट तुम लोगों के फेवरेट फ्लेवर से बना है। नॉर्वुड ये फ्लोर बना है पाइनएप्पल से। लूसी तुम्हारा है स्ट्रॉबेरी, जीन तुम्हारा है सुनो मैरी, रास्पबेरी। ये बताओ उस कीचड़ का कौन सा फ्लेवर है जिसमें मैं फंसा हूँ? ओह, चॉकलेट है। जो कभी मेरा फेवरेट फ्लेवर नहीं रहा। पडिक्रा, मेरे को पता नहीं था। इसमें एक और गड़बड़ी है, तुमने बनाया तो ठीक है, पर इस बेचारे को भी यहाँ ऊपर होना चाहिए सबके साथ, ताकि इसे भी जिंदगी में खुशी मिले। देखा, अब ये कितना खुश लग रहा है। अरे रैल्फी, चढ़िया हो गया है क्या? तेरी जगह ऊपर नहीं नीचे है।